मैं जानती हूँ आप बहुत अच्छी चाय बनाती हो, पर उससे भी अच्छा बन सकता है अगर आप चाय में ये एक चीज़ डाल दो। सर्दियों वाली स्पेशल गुड़ की चाय बनाने के लिए पैन में 1.5 कप पानी ऐड करते हैं। पानी को गर्म कर लेते हैं। ये गर्म हो गया है। 3 चम्मच चाय पत्ती ऐड करते हैं। चाय पत्ती उबल गई है। 2 चम्मच बारीक किया हुआ गुड़ ऐड करते हैं। गुड़ को चाय पत्ती के साथ पका लेते हैं। धीमी आंच पर बराबर चलाते हुए पका लेते हैं। चाय में डालने के लिए 3 लौंग ऐड करते हैं, 2 छोटी इलायची, 5 काली मिर्च कूट लेते हैं बारीक। लौंग, इलायची, काली मिर्च सभी को बारीक कूट लिया है। ये हमारे सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है, सर्दी खांसी जुकाम के लिए, गले के खराश के लिए। एक टुकड़ा अदरक लिया है, बारीक कट कर लिया है, इसे कूट लेते हैं। 5-6 तुलसी की पत्ती लिए हैं, इसे कूट लेते हैं इसमें। सभी चीज़ों को बारीक कूट लिया है, चाय में ऐड करते हैं। पका लेते हैं 2-3 मिनट तक। सभी मसालों का फ्लेवर अच्छे से आ गया है। चलते हैं अगले प्रोसेस की तरफ। दूध को हमने अलग से उबाल लिया है। ठंडा दूध नहीं डालेंगे, ठंडा दूध डालने से गुड़ की चाय फट जाती है। इस तरह से गुड़ की चाय में गर्म दूध ही डालें, ठंडा दूध न डालें। ठंडा दूध डालने से चाय फट जाती है। 2 कप दूध ऐड करते हैं। चाय को बराबर चलाते हुए उबाल लेते हैं। चाय अच्छे से पककर तैयार हो गई। चाय बनकर तैयार हो गई। इंडक्शन ऑफ कर देते हैं। चाय को छान लेते हैं। चाय को छान कर तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी चाय बनकर तैयार है, कुल्हड़ वाली। चाय को छान लिया है, इसे सर्व करते हैं। बहुत ही टेस्टी गुड़ वाली चाय बनकर तैयार है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। आप भी बनाएं, पिएं, एंजॉय करें, फैमिली और फ्रेंड में शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।